नमस्ते मेरे दोस्तों। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एसआर का सेट टॉप बॉक्स को ओपन कैसे किया जाता है। ये मेरे हाथ में आप देख रहे हैं एसआर का सेट टॉप बॉक्स है। देखिए इसको, ये एसआर का सेट टॉप बॉक्स है। इसमें 3 पिन्स होती है, आउटपुट एक वाइट रेड और आउटपुट CVPS। USB केबल भी लग सकती है इसमें, और RF इन ये इनपुट होता है, एक आउटपुट लूप होता है, ये USB होता है। इसमें आप डाउनलोड कुछ भी कर सकते हैं। ये पावर सप्लाई होती है। ओके जी, अब मैं आपको बताता हूँ कि एसआर सेट टॉप बॉक्स को कैसे खोला जाता है। मेरे मित्रों, ध्यान से देखिएगा। देखिए, पहले यहाँ से ओपन करेंगे इसको अपन। इसका एक स्क्रू रहता है, इसमें इसको ओपन किया जाएगा पहले। ध्यान से देखिए, ये क्योंकि थोड़ा बहुत पुराना हो चुका है ये, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है इसमें, इसको ओपन करने में। यहाँ से ओपन करने के बाद अपन इसके जो कुछ बटन अंदर की टाइप होते हैं, तो उसको क्या है, बहुत ध्यानपूर्वक खोलना पड़ता है, क्योंकि टूटने की संभावना रहती है उनकी। इसलिए मैं इसका यूज़ करूँगा खोलने के लिए। देख लीजिए, अब भी इससे मतलब थोड़ा मिनिमम थोड़ा पतला और होना चाहिए खोलने के लिए इसको। और मेरे मित्रों, ठीक है, इसको मैं बिल्कुल बारी बारी से साइड फिर सामने से ओपन करूँगा। यहाँ से ऐसे धीरे धीरे से इसको ऐसे ले जाते रहूँगा। बहुत सावधानी से खोलना रहता है इसको, नहीं तो क्या अंदर से कुछ टूटने का भी संभावना रहती है इसकी। इसको ऐसे धीरे धीरे सरकाऊँगा, वैसे वैसे। यहाँ पे देखो एक टक बटन होगी, आपको साउंड का साउंड भी आएगा। ये देखिए, ये देखिए, इसको बिल्कुल ऐसे धीरे धीरे प्रोसेस से ओपन करना, बिल्कुल ध्यानपूर्वक। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने पहले तो खुद ने बहुत सर्च करा देखने के लिए कि ओपन कैसे होता है ये। फिर मैंने टाइम लिया थोड़ा सा इसको ओपन करने में, पहली बार आराम से। उसके बाद जाके मेरे से बहुत मुश्किल से ये ओपन हुआ। बहुत टाइम लगा इसको ओपन करने में मुझे, बहुत। मैं अपने दोस्तों से मैं यही निवेदन चाहता हूँ कि इसको बहुत ध्यानपूर्वक खोले। ये देखिए, ये देखिए, इसका एक नीचे साइड का और ये इसके ऊपर का साइड का हिस्सा है बॉक्स। ये देखिए, ये ओपन कर दिया मैंने। ओके, इसमें बहुत धूल मिट्टी हो रही है। देखो इधर साइड बहुत धूल मिट्टी है, इतनी मोटी मोटी परतें हो रही है धूल मिट्टी। और इसके बाद इससे यहाँ से ये दो स्क्रू है, इनको ओपन किए जाएंगे। यहाँ से ये स्क्रू ओपन किया, ये ये रखा, ये वाला किया जाएगा, ये ओपन किया, ये हो गया दोस्तों, है ना। अब यहाँ से भी, यहाँ दो स्क्रू रहते हैं इसके खोलने के। उसके बाद ये जो इसका इनमें जो छतरी का जो वायर लगता है, यहाँ पे भी एक इस टाइप का ये स्क्रू रहता है इसको ओपन निकालने के लिए। इसको पहले खोलना होगा, उसके बाद ये बाहर आएगा। सॉरी दोस्तों, थोड़ा इंटरफेरेंस आ गया था, इसलिए वापस ओपन कर रहा हूँ मैं। देखिए, यहाँ से अपन इसको ओपन करेंगे। पहले ये स्क्रू निकाल देंगे इसका। इसके बाद यहाँ से धीरे से इसको उठाकर इस टाइप से उठा के इसको इस तरह से निकालेंगे। तो सावधानी से निकालना रहता है, क्योंकि कुछ टूटने फूटने की संभावना रहती है इसके अंदर। बहुत आराम आराम से निकालना आपको, है ना। ये देखिए, बहुत बड़ा टाइम लगेगा आपको थोड़ा बहुत, क्योंकि जो टाइम देंगे तो अच्छा ही काम होगा अपना। ये यहाँ से इसके बाद इसको निकालने के बाद यहाँ से इसकी पिन निकल जाती है। इस पिन को भी आप निकाल सकते हैं। इसको आप टेस्टर के द्वारा निकाल दीजिए यहाँ से, इस तरह से, इससे आराम आराम से सावधानी से।
टूटने की संभावना बहुत रहती है। इसको इसको भी बहुत आराम आराम से निकालना है आपको, पकड़ के। नहीं निकल रहा हो तो इसको भी आप यहाँ से निकाल सकते हैं। इस प्लेट को भी निकाल सकते हैं, पीसीबी प्लेट को। जैसे इसको साइड में रख दीजिए आप। ये देखिए इसमें बहुत धूल लग रही है। ये क्या है, थोड़ा सा कभी कभी थोड़ा सा चेहरे वेना साफ नहीं चलते हैं अपने, इंटरफेस मिलता रहता है, नॉइज़ मिलती रहती है चैनल के अंदर। ये धूल मिट्टी देखो, ये कितनी धूल लग रही है, देखो ये धूल। इसको अपन क्या है, देखो उसके अंदर भी धूल कितनी लगी है। ये साफ कर करके इसको ये सब से गद्दी से साफ कर देंगे इसको अपन अच्छी तरह से मेरे दोस्तों। देखिए ये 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 ओके, थैंक यू मेरे मित्रों दोस्तों देखने के लिए। मेरे चैनल को आप लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, जो आपकी मर्ज़ी पड़े वो कीजिएगा। मुझे आपका सपोर्ट चाहिए दोस्तों, मुझे। ओके।